ये एक अकेला पेड़ काफी है भाई तुम्हारा गेम बजाने के लिए। और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इस वीडियो को एंड तक देखो, तुम्हें पता चल जाएगा। इस पेड़ का नाम सेड बॉक्स ट्री है। इसके नाम पर मत जाओ, तुम्हें पता नहीं है एक अकेला पेड़ क्या क्या कर सकता है। इसके ऊपर एक फल आता है कद्दू। अब इसको कद्दू समझने की गलती भूल के मत कर लेना। ये जब पककर फटता है तो उसके बीज 250 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से किसी भी इंसान के आर पार आराम से हो सकते हैं। पर रुको, अभी थोड़ी खत्म होंगे इसके जलवे। इसके ऊपर होते हैं बहुत सारे कांटे जो छोड़ते हैं कतई सांप की तरह जहर, जो कि एक अच्छे खासे इंसान को टपकाने के लिए काफी है। इसकी पत्तियों में होता है दूध, जो कि अगर गलती से भी तुम्हारी आंख या मुंह में चला गया तो फिर